نصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا صدق الله مولانا العظيم اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک رات میں جمع ہیں اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس عظیم معجزہ اور آپ کی عظیم فضیلت کی یاد میں مجلس منعقد کر رہے ہیں اور آپ کے ذکر پاک سے اپنے قلوب و اذہان کو منور کر رہے ہیں۔ قرآن مجید کی سورہ اسراء کی پہلی آیت کے پہلے پانچ الفاظ کی میں نے تلاوت کی۔ پہلے میرا خیال تھا کہ میں پوری آیہ کریمہ کی تلاوت کروں اور تھوڑی تھوڑی باتیں اس پوری آیہ کریمہ میں بیان ہونے والے نکات کے حوالے سے عرض کروں، لیکن میں نے اب محسوس کیا کہ بات طویل ہو جائے گی، سو صرف پہلے پانچ مبارک الفاظ پر اکتفا کیا۔ ان ابتدائی الفاظ میں اللہ تبارک و تعالی نے چار اشارے فرمائے۔ کتنے؟ چار اشارے فرمائے۔ پہلا اشارہ لفظ سبحان میں ہے، دوسرا اشارہ لفظ الذی میں ہے، تیسرا اشارہ اسرا میں ہے، اور چوتھا اشارہ لیلا میں ہے، جس کو تنوین کے ساتھ فرمایا لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، لفظ لیل۔ بس تھوڑی تھوڑی وضاحت ان چار اشارات کی کرتا ہوں۔ لفظ سبحان میں اشارہ تقدیس ہے۔ کون سا اشارہ ہے؟ اشارہ تقدیس۔ لفظ الذی اور بعبدہی، ان دونوں الفاظ میں اشارہ اخفاء ہے۔ اخفاء کا اشارہ۔ اسرا میں اشارہ سر ہے، اور لیلا اس میں اشارہ حب ہے، اشارہ محبت۔ چار اشارے اللہ رب العزت نے اس مقام پر فرمائے۔
سبحان الذي میں لفظ سبحان جو اشارہ تقدیس کو بیان کر رہا ہے اس کا مطلب ہے پاک ہے وہ ذات, یعنی ہر شے سے فرا اور بلند و بالا ہے وہ ذات. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ ذات ہے جسے کوئی پا نہیں سکتا, یعنی تمہارے پانے سے بلند ہے, تمہارے پانے سے بلند ہے. یہ وہ ذات ہے جسے کوئی دیکھ نہیں سکتا. سبحان کا اشارہ بتا رہا ہے, وہ دیکھے جانے سے پاک ہے, اشارہ تقدیس ہے, دیکھے جانے سے پاک ہے. یہ وہ ذات ہے جسے کوئی سن نہیں سکتا, وہ سنے جانے سے پاک ہے. یہ وہ ذات ہے جسے کوئی سمجھ نہیں سکتا, وہ سمجھ میں آنے سے پاک ہے. یہ ہے پاک ہے وہ ذات, پاک کی تفسیر. یہ وہ ذات ہے جسے کوئی چھو نہیں سکتا, وہ چھوئے جانے سے پاک ہے. وہ جہتوں سے پاک ہے, سو کوئی اسے کسی سمت سے دیکھ نہیں سکتا. جب وہ ذات سمتوں اور جہتوں سے پاک ہے تو کوئی اس کے قریب نہیں ہو سکتا. جب اس کی جہت ہی نہیں ہے تو آپ قریب کس سمت سے ہوں گے؟ وہ مکان سے پاک ہے, وہ مکان سے پاک ہے. سو جب اس کا مکان ہی کوئی نہیں تو آپ قریب کہاں ہوں گے؟ وہ یہاں اور وہاں سے پاک ہے, وہ یہاں اور وہاں سے پاک ہے. سبحان الذی, وہ پاک ہے ہر شے سے, کیفیت سے پاک, کمیت سے پاک, محسوسیت سے پاک, ادراک سے پاک, مفہوم ہونے سے پاک, معلوم ہونے سے پاک, منظور ہونے سے پاک, معقول ہونے سے پاک. نہ عقل میں آ سکتی ہے, نہ فہم میں آ سکتی ہے, نہ نگاہوں میں آ سکتی ہے, نہ ادراک میں آ سکتی ہے. ہر شے سے پاک. تو باری تعالیٰ جب تو ہر شے سے پاک ہے اور دیکھے جانے سے بھی پاک ہے تو پھر دیکھنے والے نے تمہیں کس طرح دیکھا؟ پھر ملاقات کرنے والے نے تجھ سے ملاقات کیسے کی؟ سبحان, وہ تو پاک ہے, اسے کوئی مل بھی نہیں سکتا, اسے کوئی مل بھی نہیں سکتا. تیرا محبوب تجھے ملا کیسے؟ تیرے محبوب نے تجھ سے ملاقات کیسے کی؟ اب یہ قرآن مجید جو ذہن میں تھا یہ مضمون بدل گیا, یہ اور مضمون چل پڑا. وہ جو تھا اس وقت خیال میں وہ ہم شروع سے کسی اور سڑک پہ چل گئے. ہم ایک جگہ چوک میں کھڑے تھے, کئی سڑکیں نکل رہی تھیں, خیال تھا اس سڑک سے جاتے ہیں, بے دھیانی میں قدم دوسری سڑک پہ پڑ گیا. کیا؟ بے دھیانی میں قدم دوسری گلی میں پڑ گیا. اتنا پتا ہے کہ گلیاں ہیں ساری یار کی, ہیں ساری اسی کی, اور وہی کو بکو ہے اور وہی سو بسو ہے. اتنی سمجھ ہے کہ جس گلی میں بھی جائیں گے جائے گا اسی کے دروازے پر ہی ہے راستہ. تو خیر اتنی بات بتا دوں کہ وہ جو اس راستے پر چلنے کا خیال تھا وہ بدل گیا, وہ اب بالکل ایک نیا راستہ شروع ہو گیا. اس لیے میں نے
ये कुरान मजीद था, इसको उठा के यहाँ रख दिया, इस पर मैंने कुछ इशारे लिखे थे वो मैंने उठा के रख दिया, कि जब वो सड़क ही बदल गई, जब वो सड़क ही रास्ता ही बदल गया, तो अब उसके बाद इसकी बात क्या करते। और जो लोग इशारों से वाकिफ होते हैं वो हमेशा रास्ते भूल जाते हैं। तो फरमाया सुबहान, पाक है हर शय से पाक। बारी ताला जब तू हर शय से पाक है तो फिर ये तो हम तो इस आयत को आयत मेराज समझते हैं, और इसमें मेराज का जिक्र है, तेरी मुलाकात का जिक्र है, तो फिर मुलाकात करने वाले महबूब ने तुझसे मुलाकात कैसे की? तू तो मुलाकात किए जाने से भी पाक है, करीब होने वाला महबूब तेरे करीब कैसे हुआ? खुद तो फरमाता है मा ज़ागल बसर व मा तगा, देखने वाले ने ऐसा देखा ना आँख झपकी ना भटकी, तो तू तो देखे जाने से भी पाक है, फिर तेरा महबूब तेरे करीब कैसे हुआ? तू तो खुद फरमाता है सुम दना फतदल्ला फकान क़ाब क़ौसैन ओ अदना, तो तू खुद ऐलान करता है मैं तो हर शय से पाक हूँ, तो कोई तेरे करीब कैसे हुआ? तू सुने जाने से पाक है, तो सुनने वाले महबूब ने तुझे सुना कैसे? अल्लाह पाक फरमाते हैं सुभान, मैं पाक हूं, कोई मुझसे मिल नहीं सकता, कोई मेरे करीब नहीं आ सकता, कोई मुझे देख नहीं सकता, कोई मुझे सुन नहीं सकता। तो फिर ये माजरा क्या हुआ? अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने इसी में जवाब दे दिया है, मेरे महबूब ने कब कहा है कि मैं अर खुदा से मिला, मेरे महबूब ने कब कहा है कि मैं खुदा के करीब हुआ, मेरे महबूब ने कब कहा है कि मैंने उसको देखा, और मेरे महबूब ने कब कहा है कि मैंने उसको सुना? मेरा महबूब तो बोला ही नहीं, वो तो खामोश खड़ा है, ये तो मैं ऐलान कर रहा हूँ कि पाक है वो ज़ात जिसने महबूब को खुद से मिलाया, जिसने महबूब को खुद से मिलाया, जिसने महबूब को बुलाया, जिसने महबूब को अपना आप सुनाया, जिसने महबूब को अपना आप दिखाया, जिसने महबूब को अपने करीब किया। तो मैं फरमा रहा हूं कि पाक है वो ज़ात जो ले गई, तो मैं तो ऐसा पाक हूं कि अज खुद कोई मेरे करीब आने वाला ही न था, अस खुद कोई मेरे करीब आ ही नहीं सकता था। जिन्होंने अस खुद देखने की कोशिश की उनका हाल को हितूर से पूछ लीजिए। बताइए हाजी लियास साहब, जिन्होंने अस खुद देखने की इल्तिजा की थी उनका हाल को हितूर से पूछ लीजिए। इसलिए मुझे कोई देख नहीं सकता, मगर पाक है, मैं पाक हूँ, पाक है वो ज़ात जिसने अपना आप, जिसने अपना जलवा कराया, जिसने अपने महबूब को अपने करीब बिठाया, जिसने महबूब को अपना आप सुनाया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लफ्ज़ सुभान में सारे सवालों का जवाब दे दिया, अपनी तकदीस बयान कर दी, और तकदीस के साथ मेराज के बाब में अपनी कुदरत बयान कर दी। का मतलब यह है कि अगर वो किसी को अपने करीब न करे तो कोई उसके करीब नहीं हो सकता। तो करीब वही होता है जिसे वो खुद करीब करता है, किसी बंदे में मजाल नहीं कि वो उसके करीब हो सके, बंदे में मजाल नहीं कि वो उसके करीब हो सके। जिसको कुर्बत मिली उसके अता करने से मिली, उसकी अता करने से मिली, और जिसको जलवा मिला उसके अता करने से मिला, जिसको मारिफत मिली उसकी अता करने से मिली। सो उसकी बारगाह में जिसको जो जगह मिली उसकी अता करने से मिली। यह है लफ्ज सुभान का मतलब, ये वो हस्ती है
कि वहां कोई दम नहीं मार सकता, वहां कोई दम नहीं मार सकता, कोई सिमत और जिहत और कोई रास्ता ही नहीं है कि कोई उसकी तरफ जा सके, कोई मकान नहीं है जहां वो रहता हो और कोई जगह नहीं है जहां से उसे पाया जा सके। लिहाजा कोई उसको पा नहीं सकता, किसी को वो मिल, कोई शख्स कोशिश करे तो वो मिल नहीं सकता, कोई शख्स कोशिश करे तो वो मिल नहीं सकता। सो जिसको भी वो मिला है, खुद मिला है, जिसको भी मिला है, हाय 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 हाय, खुद मिला है। अब उसकी मर्जी कभी जागने वालों को मिल जाए, कभी सोते हुओं को मिल जाए। कई जागन कई जाग न जानन, कई जाग दियां दी सुते हूं, कि किन्ना नू रब सुतिया मिलिया, किन्ना नू रब सुतिया मिलिया, कई जाग दे भी गए मुठे हूं। तो वो जिसको भी मिला है खुद मिला है, कोई बंदा उसको मिल नहीं सका। ये बात है सुभान की। क्या? सुभान। फिर फरमाया अल्लज़ी, पाक है वो जात। यहां पहले अल्लाह ने अपनी तकदीस बयान कर दी। क्या? शान तौहीद का बयान हो गया, शान तौहीद का बयान हो गया। अब फरमाया अल्लज़ी, पाक है वो जात। उसने सुभान अल्लाह नहीं कहा, कि पाक है अल्लाह, पाक है रहमान, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। कुरान मजीद शुरू हो रहा है, उसका तरीका ये है कि वो अपना नाम लेता है, सिफात ज़ाती नाम लेता है, सिफाती नाम लेता है, पहचान करवाता है, अपनी पहचान करवाता है। मगर यहाँ कोई ऐसी बात है कि जहाँ उसने फरमाया सुभानल्लज़ी, अपना नाम तक भी नहीं लिया, अपना नाम नहीं लिया, अपनी पहचान भी नहीं करवाई। पाक है वो जात, किसकी नाम नहीं लिया। ये इशारा है इख्फा है और इशारा है गैब है। पाक है वो जात, नाम लिया, बोलिए, अल्लाह कहा, रहमान कहा, रहीम कहा, गफूर कहा, मुस्तान कहा, रब कहा, मालिक कुछ कहा। पाक है अल्लज़ी, वो ज़ात, वो ज़ात कह के सारी बात गैब और इख्फा में रख ली, पर्दे में रख ली। पाक है वो ज़ात। अगर कोई पूछे कौन सी ज़ात, जवाब है तुम्हें क्या, जिसको खबर नहीं जो पूछता है कौन सी ज़ात, उसे बेखबर ही रहने दो। अपना जिक्र किया, वो एक शेर है तकीउद्दीन अंजुम साहब का, कि ये एहतियात तमन्ना, ये एहतराम जुनू, ये एहतियात तमन्ना, ये एहतराम जुनू, कि तेरी बात करूं और तेरा नाम न लूं। ये अपनी बात तो की थी अल्लज़ी, वो ज़ात, लेकिन आगे असरा भी अब देही, जिसने सैर कराई अपने बंदे को, नहीं फरमाया मुहम्मद को, नहीं फरमाया नबी को, नहीं फरमाया रसूल को, महबूब का जिक्र किया तो नाम नहीं लिया, अपना जिक्र किया तो नाम नहीं लिया, कि तेरी बात करूं और तेरा नाम न लूं। ना अपना नाम जाहिर किया, ना महबूब का नाम जाहिर किया, दोनों की पहचान किसी को नहीं करवाई, दोनों की
पहचान नहीं करवाई, इसलिए कि यह पहचान हर किसी के नसीब में नहीं है। ये पहचान हर किसी के नसीब में नहीं, ये पहचान इतनी अर्जा शय नहीं कि हर किसी को दे दी जाए। गैरों से छुपा लिया हकीकत को, मतलब ये है कि न उसकी हकीकत तहत सरा से अर्श मुअल्ला तक कोई जान सकता है, और न बेअब्दही के पर्दे में जो छुपा है, न अल्लज़ी के पर्दे में जो छुपा है, न उसकी हकीकत कोई जान सकता है, और न बेअब्दही के पर्दे में जो छुपा है उसकी हकीकत को कोई जान सकता है। दोनों की हकीकत पर्दे में, दोनों की हकीकत पर्दे में, इसे भी जाहिर नहीं किया और इसे भी जाहिर नहीं किया, इसलिए कि जो महबूब की हकीकत जो जाहिर नहीं की जाती, किसके लिए जाहिर नहीं की जाती? गैरों के लिए जाहिर नहीं की जाती। और क्या जब वो जाहिर नहीं की जाती तो अपने भी नहीं जानते? नहीं, अपने तो सारा कुछ जानते हो। फरमाया जाहिर किसके लिए करनी है? अपने तो जानते हैं बगैर जाहिर किए भी, जिसको जनवाना है वो तो जानता है, उसकी हकीकत वो अल्लज़ी की हकीकत अब्द ही अब्दहू अब्द जानता है, और अब्द ही की हकीकत अल्लज़ी जानता है, जिसको उसने जानना है वो जानता है, और जिसको इसने जानना है वो जानता है, और सिवाय दो के बाकी गैर हैं उनको जताने की जरूरत ही नहीं। वो इसे जानता है और ये उसे जानता है। अल्लज़ी अब्दही को जानता है, अब्दहू को जानता है, और अब्दहू बे अब्दही वो अल्लज़ी को जानता है, पहचानता है। तो बस पहचान है दोनों को एक दूसरे की, बकाया गैर हैं, बकाया उनके लिए इस हकीकत को पर्दे में रहने दो, उनको उसके अनवार अता हो रहे हैं, उसकी तजल्लियात अता हो रही हैं, उसकी बरकात अता हो रही हैं, जो जितनी कोशिश करता है उन हकीकतों के करीब जाने की उसे उतना नूर उतना फैज़ नसीब हो जाता है। सुभानल्लज़ी, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने बंदे को। और इसमें एक नुक्ता और भी है, वो ये कि अल्लज़ी का इतलाक भी हर एक पर होता है, हर जानदार पर होता है, हर एक पर होता है, हर एक पर होता है ना, तो हर एक को अल्लज़ी कहते हैं, तो वो हर एक को अल्लज़ी भी कहते हैं, मगर वो अल्लज़ी कोई नहीं है। और अब्द भी हर एक को कहते हैं, मगर वो अब्द कोई नहीं है। इशारा इस अमर की तरफ है कि जिस अल्लज़ी की बात हम कर रहे हैं उसके जलवे हर अल्लज़ी में हैं, जिस अल्लज़ी की बात यहाँ हो रही है उसके जलवे जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नजर, जिधर जिधर भी देखा अल्लज़ी ही अल्लज़ी था, जिस अल्लज़ी को देखा उसी में वो अल्लज़ी था। क्या? जिस अल्लज़ी को देखा उसी में वो अल्लज़ी था, वो अल्लज़ी हर अल्लज़ी में था, मगर कोई अल्लज़ी वो अल्लज़ी न था। समझ आ रही है जी तमाम बच्चों को और बाहर वालों को? आज फिर इसी जुबान में बात कर दूं, समझ आ रही है कि नहीं? तो मैं ये कह रहा हूं अल्लज़ी, ये कैसा लफ्ज है? अल्लज़ी का मतलब है वो ज़ात। आप भी अल्लज़ी हैं, अरबी में आपको भी अल्लज़ी कहेंगे, आपको भी, अब सारे अल्लज़ी बैठे और सबको जमा कर लें तो ये अल्लज़ी ना बन जाता। आप में से हर कोई अल्लज़ी है क्या? और आप सारों को जमा कर लें तो अल्लज़ी ना हो जाते। तो हर शख्स अल्लज़ी है, तो क्या हर शख्स जो अल्लज़ी है क्या ये वही अल्लज़ी है?
जिसे सुभान अल्लाह जी कहा गया, क्या वही अल्लाह जी है? नहीं है ना। तो इससे ये भी मालूम हुआ कि हर जगह शिर्क नहीं होता, वो भी अल्लाह जी, और हम में से भी हर शख्स अल्लाह जी, क्या शिर्क हो गया? बोलिए, शिर्क हो गया? नहीं। वो ऐसा अल्लाह जी है कि उसी से हर कोई अल्लाह जी बना है, और हर एक अल्लाह जी के आईने में उस अल्लाह जी की झलक है। तो जैसे जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नजर इधर देख, ए नमा तुवल्लू फसम वजहुल्लाह, चूंकि हर तरफ उसी का जलवा है, इसलिए उसने लफ्ज अल्लाह जी बोला कि हर किसी को देखो और हर एक के पर्दे में मेरे हुस्न का जलवा है। देखो तो वो शख्स और नजर आता है, देखो तो वो नजर आता है, मगर पर्दा उठाओ तो मैं नजर आता। देखो हर किसी को देखो तो वो नजर आता है, हर किसी की सिम देखो तो वो अल्लज़ी नजर आता है, ये अल्लज़ी नजर आता है, मगर उसके तायुनात का पर्दा उठाओ तो उसमें वो अल्लज़ी नजर आता है। अल्लामा इकबाल ने कहा, किरा जोई चिरा दर पेच उताबी, कि ओ पैदस तू जेरे नखाबी, एक ऊ अल्लज़ी है एक तू अल्लज़ी है। फरमाया क्या तलाश करता है और पेचोताप में क्यों है, परेशान क्यों है, बल क्यों खाता है, घूमता गर्दिश और गर्दाब में क्यों है, क्या तलाश करता है, क्यों परेशान है? कि ऊ पैदस्त तू जेरे नकाबी, वो तो जाहिर है, तू ही जेरे नकाब है, यानी वो जाहिर है, मतलब है उसको देखना नामुमकिन नहीं, उसको देखना नामुमकिन नहीं, वो तो जाहिर है, मगर जिसमें उसको देखना है वही जेरे नकाब है। मतलब वो आईने में नजर आ रहा है, वो तो आईने में जलवागर है, मगर नजर कैसे आए कि आईने पर ही पर्दा है, वो आईने में जलवागर है मगर वो नजर कहां आए, क्योंकि खुद आईना पर्दे में है। अब आईने से पर्दा उठे तो वो नजर आए कि ऊ पैदस्त तू जेरे नकाबी, कि वो अल्लाजी जाहिर है मगर तेरा बंदे तेरा अल्लाजी पर्दे में है, तेरा अल्लाजी पर्दे में है, वो हर अल्लाजी में है, वो अल्लाजी हर अल्लाजी में है, मगर क्या करें कि खुद तेरा अल्लाजी पर्दे में। फिर तलाशे ऊ कुनी जुज खुद नबीनी, तलाशे खुद कुनी जुज ऊ नयाबी, फिर जब चूंकि बंदा अपना अल्लाजी पर्दे में है ना, मन अराफा नफसहू फकद अराफा रब्बहू, जिसने अपना अल्लाजी पहचान लिया उसने वो अल्लाजी पहचान लिया, असल अल्लाजी पहचान, जिसने अपना अल्लाजी पहचान ली, अल्लाजी का मतलब है वो जात, जिसने अपनी जात पहचान ली उसने उसकी जात पहचान ली। तो फरमाया अगर तुम उसको तलाश करने निकलोगे, उसको तलाश करने निकलोगे तो वो नहीं मिलेगा, वो क्योंकि वो तो किसी जगह पर नहीं है, वो तो सुभान है, वो तो किसी मकान में नहीं रहता कि तुम तलाश करने निकलो और तुम्हें कोई पता बता दे और वहां जाके उसको पा लो, वो तो नहीं मिल सकता। उसको तलाश करने निकलोगे तो वो नहीं मिलेगा, क्यों? वो सुभान है, वो सुभान है, वो तो मिलने से पाक है, उसकी कोई जगह ठिकाना कोई मकान नहीं कि वो जहां मिल सके, वो यहां और वहां से पाक है, लिहाजा उसे तलाश करने निकलोगे तो वो नहीं मिलेगा। तो फिर तलाशे खुद कुनी,
جزءُ نیابی, تو پھر اس کو پانا ہو تو کیا کریں؟ علامہ نے فرمایا, علامہ نے کہا کہ اپنے آپ کو, اپنی ذات کو تلاش کر بندے, اپنے الذی کو تلاش کر کہ تیرے الذی میں وہ الذی چھپا ہوا ہے, تمہاری ذات میں وہ ذات چھپی مستور ہے, تمہاری ذات میں وہ ذات چھپی. اپنے آپ کو تلاش کرو گے تو سوائے اس کے کچھ نہیں پاؤ گے. جب اپنے آپ کو تلاش کرو گے تو پردہ اٹھ جائے گا, پردہ تو جو ہی پردہ اٹھے گا آئینے پہ نگاہ پڑے گی, آئینہ ذات پر, اپنے الذی کے آئینے پہ نگاہ پڑے گی تو اس الذی کا حسن جلوہ گر ہوگا. اینما تولو فسم وجہ اللہ, اس لیے اپنے لیے استعمال کیا الذی, بتانے کے لیے کہ میرے جلوے ہر الذی میں, میرے جلوے ہر الذی میں ہیں. اب فرمایا اسرا بعبدہ, جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی اور اپنے محبوب کے لیے کیا حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ عبد استعمال کیا. اور عبد کیا ہے؟ فرمایا وہ عبد ہے, ایک وہ عبد ہے اور ایک ہر کوئی عبد ہے, ایک وہ عبد ہے اور ایک ہر کوئی عبد ہے. فرمایا ان کل من فی السماوات والارض الا آت الرحمن عبدا, کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے, زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ کے حضور عبد ہو کے پیش ہوگا. تو آسمان سے زمین تک کی ساری کائنات کا ہر فرد عبد ہے. بولیے, زمین و آسمان کی ساری کائنات کا ہر فرد, ہر مخلوق عبد ہے. تو محبوب کے لیے فرمایا ہر کوئی عبد ہے, تو بندے تو بھی عبد ہے اور ایک وہ بھی عبد ہے. اور فرق یہ ہے کہ اس عبد کو دیکھنا چاہو تو اس کی حقیقت بھی اسی طرح مستور ہے جیسے اس الذی کی حقیقت مستور ہے. تو باری تعالی سبحان الذی, وہ الذی کہاں ملتا ہے؟ فرمایا اس کی حقیقت ہر الذی میں جلوہ گر ہے. تو باری تعالی عبدہو کہاں ملتا ہے؟ فرمایا عبدہو کا نور اور عبدہو کی حقیقت کائنات کے ہر عبد میں جلوہ گر ہے, حقیقت محمدی ہر فرد میں جلوہ گر ہے, حقیقت محمدی کائنات کے ہر فرد میں جلوہ گر ہے. حضور کی حقیقت عبدیت ہر عبد میں جلوہ گر ہے. بولیے, حضور کی حقیقت ہر عبد میں جلوہ گر ہے. اس لیے فرمایا کہ جس کو دیکھو, جس عبد کا پردہ عبدیت اٹھاؤ, اس میں عبدیت محمدی ہے, اسی میں حقیقت محمدی ہے. تو زمین و آسمان کی ساری کائنات, ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا, زمین و آسمان کی ساری کائنات عبد ہے. تو جب ساری کائنات عبد ہے تو حضور کی ذات حقیقت عبدہو ہے. تو گویا حضور دہو ہو ہونے کے ناطے زمین و آسمان کی ساری کائنات میں جاری و ساری ہے. حضور کی حقیقت ساری کائنات میں جاری و ساری ہے, اس کی حقیقت ہر الذی میں, حضور کی حقیقت ہر عبد میں. تو گویا اس نے اپنے جلوے الذی میں چھپا رکھے ہیں اور مصطفیٰ کے محبوب کے جلوے ہر ایک کے عبد میں چھپا رکھے ہیں. تو گویا عبدیت حضور کا جلوہ اور حقیقت بھی ہے اور عبدیت حضور کا پردہ بھی ہے. سبحان اللہ, عبدیت حضور کی حقیقت بھی ہے اور عبدیت حضور کا پردہ بھی ہے. ہر عبد کا پردہ اٹھاؤ تو اس میں عبدیت مصطفیٰ ہے, حقیقت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لیے فرمایا کہ جنہیں الذی کی پہچان کی طلب ہے اب وہ پہچان لیں, اور جنہیں عبدہو کی پہچان کی طلب ہے وہ بھی پہچان لیں. تو دونوں کو مستور رکھا ہے, دونوں کو مستور رکھا ہے. اور فرمایا اسرا, جس نے سیر کرائی, اس میں اشارہ سر ہے, اشارہ سر ہے.
सैर कराए, तो वो राज अल्लाह पाक ने हुजूर को सैर कराई। वो सैर आलम नासूत की भी है, वो सैर आलम मलकूत की भी है, वो सैर आलम जबरूत की भी है, वो सैर आलम लाहूत की भी है, वो सैर आलम हाहूत की भी है। उसने सैर कराई, उसने सैर आका अलैहिस्सलाम के बदन मुबारक जिस्म को भी कराई, उसने सैर हुजूर अलैहिस्सलाम के कल्ब अतहर को भी कराई, नफ्स मुस्तफ़ा को भी करवाई, जिस्म मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, नफ्स मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, कल्ब मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, रूह मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, सिर मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, खफीय मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, अख़फ़ाए मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, असरा जिसने सैर कराई, ऐसी सैर कराई कि हुजूर का बदन पाक आपके नफ्स लतीफ़ के मुकाम पर चला गया। ऐसी सैर कराई कि आपका बदन पाक आपके नूरानी नफ्स लतीफ़ के मुकाम पर चला गया, और आपका नफ्स मुबारक कल्ब अनवर के मुकाम पे चला गया। ये सैर हो रही है, जिसने सैर कराई, जिसने सैर कराई। अब मैं मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा, इसकी तफसीर में नहीं जाना चाहता, ये इसकी जो रूहानी और इरफानी ताबीर है उसमें इन सैरों का ज़िक्र है कि मस्जिद हराम से चले, इसको छोड़ा, फिर मस्जिद अक्सा में आ गए। मस्जिद हराम से मुराद इरफानी ताबीर और तफसीर में दिल है, दिल काबा है, इससे चले तो मस्जिद अक्सा में रूह में आ गए, फिर रूह से चले सिर में आ गए, फिर सिर से चले खफी में आ गए, फिर खफी से चले अख्फा में आ गए। मिनल मस्जिद हराम इलल मस्जिद अक्सा, हर पहला मरतबा मस्जिद हराम था, अगला मरतबा मस्जिद अक्सा था, और ये सफ़र जारी रहा। ये सफ़र मैं अब इस तरफ नहीं जा रहा, पीछे रहना चाहता हूँ। मकसद बात का ये है कि जिसने सैर कराई, आका अलैहिस्सलाम के ज़ाहिर को भी सैर कराई, बातिन को भी सैर कराई, जसद अकदस को भी सैर कराई, रूह अकदस को भी सैर, अनवर को भी सैर, समात मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, चश्मान मुस्तफ़ा को भी सैर कराई, जिसने से असरा भी अब्द ही सैर कराई अपने अब्द को, और अब्द के हर हर जुज को, अब्द के हर हर लतीफ़ा को, अब्द की हर हर हकीकत को, अब्द के हर हर पहलू को, मुकाम दर मुकाम, मंजिल दर मंजिल सैर कराई। ये रास था, ये क्या था, रास था। और थुम्मा दना, सैर शुरू हुई मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा, लिनुरियहु मिन आयातिना, सैर चलती गई ताकि हमारी आयतें को, आयतों की सैर करे। सैर आयात भी हुई, सैर सिफात भी हुई, हम अपनी आयतों की को दिखाएं, ये भी सैर थी, अपनी सिफात दिखाएं, ये भी सैर थी, फिर अपनी सिफात के अनवार में से गुजारें, ये भी सैर थी, फिर अपनी सिफात का रंग चढ़ा दें, ये भी सैर थी, अपनी सिफात का रंग चढ़ा दें, ये भी सैर थी, फिर अपनी सिफात का पैकर बना दें, सरापा बना दें, ये भी सैर थी, फिर काबा कौसैन पर पहुंचा दें, ये भी सैर थी, मुकाम दना तक ठहरा लें लाकर, ये भी एक सैर थी, फिर सुम्मा दना फतदल्ला, फिर उठाकर तदल्ला के मुकाम पर लाएं, ये भी एक सैर थी, फकान काबा कौसैन, काबा कौसैन पर बुला लें, ये भी सैर थी, औ अदना पर ले जाएं, ये भी एक सैर थी। तो असरा एक ऐसी सैर है जिसकी इब्तिदा तो है, इंतहा कोई नहीं। असरा एक ऐसी सैर है जिसकी
इब्तिदा तो है मिनल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम से इब्तिदा तो है। अब मस्जिद हराम कई मरतबे हैं, जिसकी इब्तिदा तो है मगर उसकी इंतहा नहीं, चूंकि इला फिर चलता जा रहा है और चलता चलता थुम्मा दना फतदल्ला फकान काब कौसैन औ अदना, उससे भी करीब तर, और जब करीब तर कहा तो इंतहा को छोड़ दिया, इंतहा है ही नहीं। इसका मतलब यह हुआ कि करीब तर कुर्बत का सफर जारी था। लोगों, तुम्हारा फहम जहां तक जा सकता था तुम वहां तक की सैर समझ लो, जब तुम्हारा फहम रुक गया सैर जारी रही तुम्हारी समझ खत्म हो गई। आलम सैर मुस्तफा ने की बशरियत को, बशरियत को फकत मस्जिद अक्सा तक की सैर मालूम है, मुस्तफा ने आगे भी सैर की मगर बशरियत बेखबर है। फिर मुस्तफा ने सिदरतुल मुंतहा तक सैर की, आलम मलाकूत को खबर है, फरिश्तों को खबर है, फिर मलाइका आसमानों तक जो थे वो आसमानों से आगे सैर की, आसमानों वाले रह गए उससे आगे की, मुस्तफा ने सैर की मगर फरिश्तों को खबर नहीं। फिर सिदरतुल मुंतहा से गुजरे तो सिदरतुल मुंतहा वालों को खबर हुई, फिर सैर उससे आगे की मगर जिनका मुकाम सिदरतुल मुंतहा था उन्हें आगे की सैर की खबर नहीं। बुराक के जरिए सैर की वो सिदरतुल मुंतहा तक रही, उससे आगे बुराक भी ना जा सका, सैर हुई मगर सवारी न थी, बुराक को खबर नहीं। फिर रफरफ आया, फिर आलम ला मका में गए, फिर काबा कौसैन औदना में गए, सैर मरहला दर मरहला, एक स्टेशन से अगले स्टेशन पर सैर तो जारी है, स्टेशन बदलते जा रहे हैं, स्टेशन बदलते जा रहे हैं। मस्जिद अक्सा थी, आसमान था पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवां छठा सातवां, आसमान था अर्श था सिदरतुल मुंतहा था, सैर में स्टेशन बदलते जा रहे हैं। फिर आलम लामका आ गया और लामका से चलते चलते आवाज आई कि अब दना का स्टेशन आ गया, सैर जारी है। फिर तदल्ला आ गया, सैर जारी है। फिर काबा कौसैन आ गया, सैर जारी है। और वहां ऐलान हुआ, उसके बाद अदनाओ अदना स्टेशन खत्म हो गए, सैर जारी, स्टेर सैर जारी है। फिर उस गैर महदूद और ला मुतनाही जात ने अपनी सैर कराई। सुभान अल्लाह, पहले क्या थी उसकी खल्क, आलम खल्क की सैर थी, फिर आलम अमर की सैर थी, ये दुनिया की सैर थी, फिर आसमानों की सैर थी, फिर अर्श की सैर थी, सिदरतुल मुंतहा की सैर थी, फिर ला मकां की सैर थी, फिर ला मकां के उन मर्तबों की सैर थी, फिर सिफात की सैर थी, असमा की सैर थी, क्या फिर सिफात की सैर थी, उनके अनवार व तजल्लियात की सैर थी, फिर सारी सैरें खत्म हो गईं। जब जात की सैर का वक्त आया फरमाया बस अब औ अदना, अब जात की सैर शुरू हो गई, अब क्या जात की सैर शुरू हो गई। असरा जिसने सैर कराई, कब किस वक्त, लैला रात के वक्त, रात का वक्त मुंतखब क्यों किया, इसलिए कि रात का वक्त कुर्बत का वक्त है, रात का वक्त कुर्बत का वक्त है, रात का वक्त निदा का वक्त है, रात का वक्त मुनाजात का वक्त है, रात का वक्त। अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब रात होती है तो मैं भी आसमान दुनिया पर नीचे उतर आता हूं। रात का वक्त जागने और जमाने का वक्त है, रात का वक्त मिलने का वक्त है, मुलाकात का वक्त है। फरमाया मैं भी जब रात होती है तो आसमान दुनिया पर, बोलिए, उतर आता हूं, और आसमान दुनिया पे उतर के यानी तुम्हारे करीब आ जाता हूं,
रात कुर्बत का वक्त है, करीब आ जाता और करीब आकर आसमान दुनिया पे उतर के तुम्हें निदा देता हूँ। रात निदा का वक्त है, आवाज देता रात आवाज का वक्त है, है कोई मुझसे मांगने वाला? क्या वो दिन को नहीं देता? दिन को नहीं देता? दिन को हमारे करीब नहीं होता? नहनु अक़रबु इलैय्य मिन हब्लिल वरीद। तो पता चला ये कुर्बत कुछ मुख्तलिफ कुर्बत है ना। एक कुर्बत वो है जो हर वक्त रहती है, एक रात की कुर्बत है जो दिन को नहीं होती, एक कुर्बत वो है जो अभी चलते फिरते भी अल्लाह की हमारे साथ है और हमारी अल्लाह से, एक कुर्बत हर लम्हा रहती है, एक कुर्बत वो है जो सजदे में होती है। अब क्या ये मुसल्ला है? मुसल्ला है, आप खड़े हैं ये भी कुर्बत है, उसमें भी एक कुर्बत है, मगर जगह भी वही, इंसान भी वही, 4-6 फुट की जगह है। तो वजह क्या है? इंसान जब सजदे में जाता है तो हुक्म होता है कि अब ये अल्लाह के करीब हो गया, अब ये अल्लाह के। तो एक कुर्बत वो थी जो हालत कयाम में थी, मगर जो कुर्बत सजदे में है वो कयाम को नसीब नहीं। हाय हाय, सजदे की कुर्बत से कयाम बेखबर है। हाय हाय, सजदे की कुर्बत से कयाम बेखबर है। हाय हाय हाय, सजदे की कुर्बत से बोलिए कयाम बेखबर है और रात की कुर्बत से दिन बेखबर है। रात की कुर्बत से दिन बेखबर है। उस रात में अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं खुद उतर आता हूं आसमान दुनिया में और आकर आवाज देता हूं, तो कोई मांगने वाला है तो मांग लो। तो ये रात अलामत है करीब होने की। तो बारी ताला हर एक को तो तू रात आसमान दुनिया पर आ जाता है और खुद बुलाता है और अपनी कुर्बत से नवाजता है, तो ये कैसी कुर्बत थी? फरमाया ये दुनिया में लाखों करोड़ों अरबों खरबों इंसान बसते हैं, यहाँ जब दुनिया में आता हूँ तो ये रात की कुर्बत वो कुर्बत है जो हर एक को देता हूँ, जो इस कुर्बत में हजारों लाखों करोड़ों लोग शरीक होते हैं और अपने अपने नसीब के मुताबिक कोई कम कोई ज़्यादा पाता है, मगर असलन इस कुर्बत में हर किसी को शरीक करता हूँ। तो जब खुद आता हूँ नीचे तो कुर्बत आम देता हूँ, और इस रात ख्याल आया कि महबूब को कुर्बत ख़ास दूँ, ऐसी कुर्बत दूँ कि कायनात में कोई उसमें शरीक ना हो। जब यहाँ आता हूँ तो हर कोई होता है, सारी मखलूक होती है, अम्बिया भी होते हैं, रसूल भी होते हैं, औलिया भी होते हैं, मोमिन भी होते हैं, फासिक फाजिर, हर इंसान, सारी कायनात इंसानी होती है, ये मलाइका भी होती है। यहाँ आता हूँ तो हर एक को कुर्बत देता हूँ, फिर उस कुर्बत में हर कोई बकदर ज़र्फ हिस्सा पाता है। लेकिन बारी ताला ने फरमाया कि महबूब को मैंने यहाँ आकर कुर्बत नहीं दी, यहाँ आता तो जितनी कुर्बत भी देता मगर असलन उस कुर्बत में थोड़ा ज़्यादा हर कोई शरीक होता। मैंने कहा महबूब आ, ये आ, ये एक आलम कुर्बत है, आम कुर्बत की दुनिया है, इस आम कुर्बत की दुनिया से बाहर निकला जिब्राइल ले आ, इंसानों की कुर्बत की दुनिया से बाहर ले आ, मलाइका की कुर्बत की दुनिया से बाहर ले आ, मलकूती कुर्बत से ऊपर ले आ, जबरूती कुर्बत से ऊपर ले आ, लाहूती कुर्बत से ऊपर ले आ, वो कुर्बत जिसका इदराक मलाइका को है, जिब्राइल को है, सिदरतुल मुंतहा को है, हत्ता के वो कुर्बत जिसका अंदाजा अर्श को है, उसको भी नीचे छोड़ दे, ला मका से ऊपर ला, उस मुकाम पर ला के महबूब तुझे वो कुर्बत दूं कि कोई कुर्बत शरीक ना हो सके, वो कुर्बत दूं कि कोई कुर्बत शरीक ना हो सके, वो मारिफत दूं कि कोई मारिफत शरीक ना हो सके, वो मुशाहदा अता करूं, वो दीदार दूं कि कोई दीदार करी शरीक ना हो सके, तुझसे वो कलाम करूं कि उस कलाम में कोई शरीक ना हो सके, वो समात दूं कोई समात शरीक ना हो सके, वो बसीरत दूं कोई बसीरत करीब ना हो सके, और तुझे ऐसी अपनाइयत दूं कि कोई अपना भी उसमें शरीक ना हो सके।
इन्नहु हुवा समीउल बसीर, बस एक ही रह गया, वही समी था उसका, वही बसीर था उसका, और वही समी था इसका, वही बसीर था इसका, ये भी समी व बसीर था, वो भी समी व बसीर था। अब ना इस समात में कोई शरीक था, ना इस बसर में कोई शरीक था, ना इस कुर्बत में कोई शरीक था, ना इस कलाम में कोई शरीक था, ना इस मुकाम में कोई शरीक था। ये वो मुकाम था जिसे वहदहू ला शरीक कहते हैं, हाय हाय हाय, ये वो मुकाम था जिसे वहदहू ला शरीक कहते हैं। था उस मकाम पर वो भी और ये भी, था उस मकाम पर वो भी और ये भी, मगर मुकाम ये था कि वहदहू ला शरीक, वहदहू ला शरीक था। न उसके काम में कोई शरीक था, न इसके काम में कोई शरीक था, दोनों थे पर मकाम वहदहू ला शरीक था, वो कुर्बत अता की। हाय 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 हाय, ये मेराज थी। और जो नमाज हमें अता की गई, उस नमाज में उस मेराज का एक हिस्सा रख दिया गया। उस नमाज में बस ये बात हो गई, इसे ज्यादा नहीं कहना चाहता। उस नमाज में उस मेराज का हिस्सा रख दिया गया है। जब उस मुकाम वहदहू ला शरीक पर जिसको बिठाया हो, बिठाया हो, और इन्नहु एक की जमीर से बुलाया हो, यहां वो आशिक कहते हैं हिक है, हिक है, हिक है, जेड़ा हिक नू डू कर जाने काफिर थे मुशरिक है। इस मुकाम पर पहुंचकर भला कोई वापस आता है? फिर कोई दुई की दुनिया में जाता है? ये दुई की दुनिया, वो इकाई की दुनिया, ये दुई की जगह, वो यकताई की जगह। भले मुकाम में यकताई में होकर कोई दुई में आता है क्या? कोई आता है दुई में? तो जब वापस आने लगे तो आका के लताइफ ने, आका ने कहा भारी ताला, अब ऐसी इकाई और यकताई की लज्जतें देकर फिर दुई में, अब ये जो लज्जत आ गई है तो दुई में तो बेचैनी रहेगी, बेताब रहेगी तबीयत, वहां क्या करेंगे? फरमाया महबूब, जब तबीयत बेताब हो काम करते रहना, उम्मत का काम करना, दीन का काम करना, मखलूक का काम करना, करते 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 गैरों में रहकर, गैरों में रहकर, जब इस रात की इस लम्हे, इस याद, इस लम्हे की याद सताए और तबीयत दुई को छोड़कर फिर इकाई की तरफ आना चाहे, दुई को छोड़कर फिर यकताई में गुम होना चाहे, फिर इस लम्हे की तरफ आना चाहे, तो महबूब एक तोहफा दे देता हूं, एक तोहफा दे के भेजता हूं, जब तबीयत दुई में रहकर यकताई में आना चाहे तो बिलाल को आवाज देना, अरे है ना या बिलाल, बिलाल हमारी तबीयत बेताब है, आ यार का तराना गा, अल्लाहु अकबर, नगमे इश्क गा, अजां अजल से तेरे हुस्न इश्क का तराना बनी, किसी अजां अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज तेरे नजारे का एक बहाना बनी, हाय हाय हाय, नमाज तेरे नजारे का एक बहाना बनी, अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी ऐसे, अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी। औरों को देखने के लिए लोग आंखें खोलते हैं, हमें देखने के लिए आंखों को बंद करना हो रहा। अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी, औरों को देखने के लिए सर को ऊंचा किया जाता है, हमें देखने के लिए सर को झुकाना होगा। अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, किसी को देखते रहना
नमाज थी तेरी। महबूब जब तबीयत दुई से उकताए घबराए और यकताई में आना चाहे तो अजान कहलवा के मुसल्ले पर आ जाना, अल्लाहु अकबर कह के सर को झुकाना तेरा काम होगा, खड़ा तू मुसल्ले पर होगा, हम मजे काबा कौसैन ओदना के देंगे। तो मुसल्ले पर आ जाना, हालत नमाज में हम तुम्हें फिर ओदना पे ले जाएंगे, ओ अदना पे ले जाएंगे। तो ये तो सारी जिंदगी में एक रात दी है ना, क्या सारी जिंदगी में एक रात दी है महबूब, अब जाने के बाद हर रोज पांच मेरा दिन होगा, हर एक दिन में पांच रातें आएंगी, एक हर दिन में पांच रातें आएंगी, फिर पिछली रात की रात भी आएगी तहज्जुद की, फिर बाकी भी एक दिन होगा पर कई रातें आएंगी, शबाए मेराज होगी, हर दिन तेरा शबे मेराज होगा। जिस वक्त भी तू मुसल्ले पर आएगा और अदाए दीद सरापा नियाज बन के खड़ा होगा महबूब, लोग तुझे देखेंगे कि यहां खड़ा है, लोग देखेंगे यहां खड़ा है, हकीकत में तू हमारे पास होगा, फिर हम इन्नहु वस्समीउल बसीर की वादियों में तुम्हें ले लेंगे। तो आका अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए, फिर जब नमाज का वक्त आता तो हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब नमाज का वक्त आता अच्छे भले हाल में आका अलैहिस्सलाम हमारे अंदर बैठे होते, हमसे बातें कर रहे होते, हम उनसे बातें कर रहे होते, वो हमें पहचान रहे होते, हम उनको पहचान रहे होते, यकायक देखते कि आका के चेहरे अनवर का रंग जर्द हो रहा है, चेहरे पाक का रंग मुतगैर हो रहा है, और अचानक देखते जो ही नमाज का वक्त करीब आता तो ऐसे लगता कि हुजूर हमें पहचानते ही नहीं है। ये पहचान उठा ली जाती, इस पहचान पे पर्दा डाल लिया जाता, उस पहचान का पर्दा हटा लिया जाता, हमें पहचानते नहीं, गोया हमें पहचानते ही नहीं, ऐसी कैफियत हो जाती, बातें करते करते यक लख्त ऐसा गुम होते कि हमें पहचानते ही नहीं। वो पहचानते कैसे कि अब जिस्म यहाँ है और मुस्तफ़ा वहाँ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम वहाँ हैं जहाँ से हमको भी, हम वहाँ हैं जहाँ से हमको भी, खुद हमारी खबर नहीं आती, किसी और की खबर क्या। तो उम्मत ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका मज़ा, इस कैफ का, इस लज्जत का, कुर्बत का, इस दीदार का कोई मज़ा हमें भी नसीब हो जाए। फरमाए अस्सलात व मेराजुल मोमिनीन, ईमान वालो नमाज तुम्हारी भी मेराज बना दी, नमाज तुम्हारी भी मेराज बना दी, नमाज को नमाज कर लो, मेराज की लज्जत, मेराज की हलावत और मेराज का कैफ और मेराज का सुरूर तुम्हें भी हसब हाल नसीब हो जाएगा। हाजरीन मोहतरम और नौजवाना ने अजीज, बस आज से आज मेराज की शब ये सबक लें कि आज के बाद नमाज को मेराज बना लो, हाय हाय हाय, नमाज को सैर बना लो, क्या नमाज को अपनी रूहानी सैर बना लो, जब नमाज पर आए यानी बागम बाग आए, खड़े हुए भागे और चले गए, जैसे नमाज का कर्जा उतार रहे हैं, नमाज का कर्जा ना उतारा करो, नमाज का कर्जा ना उतारा करो, नमाज को यार की मुलाकात समझ के अदा किया करो, नमाज को शबे मेराज समझ के, लम्हे मेराज समझ के पढ़ा करो, कि जब नमाज में आए हर चीज़ भूल जाए, हर चीज़ से बेखबर हो जाए, बेगाना हो जाए, और इस हर शय से बेगानगी में एक दीवानगी पैदा कर लो, फिर नमाज मेराज बन जाएगी। तो फिर जितनी सफाई कल्ब की, पाकीज़गी, तहारत होगी, उस हाल के मुताबिक कुछ ना कुछ तो मिलेगा ना, कुछ ना कुछ नसीब होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हाल पे करम फरमाए और हमारे तलबा को, तालिबात को, नौजवानों को, कारकुनों को, तहरीक के लोगों को अल्लाह पाक नमाज में मेराज का फैज़ अता कर दे, नमाज में मेराज का फैज़ अता कर दे, और वो सारे इशारे अता कर दे जिनका जिक्र आज रात किया, और वो सारी सैरें अता कर दे जो मेराज में हैं। अल्लाह पाक हमारी नमाज
हमारे लिए हमारा मेराज बना दे। वमा अलैना इल्लल बलाग।